यहाँ पे एक एयर कंडीशनर चल रहा है जिसमें कि कस्टमर ने नॉइज़ की प्रॉब्लम इंडिकेट की है कि हमारा एसी का आउटडोर जो है वो बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहा है। तो हम लोग इसको खोल के देखेंगे कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। बेसिकली ये कोई पार्ट जो है वो अंदर हिट कर रहा है। तो जब कभी भी आप इस तरह की किसी प्रॉब्लम पे जाते हैं, पैनिक मत होइए, बहुत ही सिंपल वे में इसको चेक करिए। कोई ना कोई पार्ट जो है वो कहीं ना कहीं पे प्रॉब्लम कर रहा होगा। आप ऐसे प्रेस करके देख सकते हैं। ये पैनल हम यहाँ से प्रेस करके देखते हैं, देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया। दैट मीन्स अंदर कोई चीज़ जो है वो इस पैनल से टच कर रही है। तो हम लोग अभी इस यूनिट को खोल के देखेंगे, ओपन करके देखेंगे कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पे है। ये बहुत बार हमारा क्योंकि कंप्रेसर हमिंग कर रहा है, इस हमिंग की वजह से कई बार ये शोर जो है वो कस्टमर को इरिटेट करता है। अगर जहाँ पे वो आराम कर रहा है, सो रहा है, उसके पास ही आपने आउटडोर लगाया है, तो ये नॉइज़ की प्रॉब्लम हमेशा उसको परेशान करती रहेगी। तो इस एसी में हम लोग अभी ओपन करके देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये डिस्चार्ज पाइप जो है वो बिल्कुल टच किया हुआ है इससे, और इसी की वजह से हम बाहर से पैनल प्रेस करते हैं तो ये साउंड कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, कोई रबर की पैकिंग यहाँ पे हम लोग प्लेस कर देंगे, तो जो भी इसकी नॉइज़ है वो एकदम कंट्रोल में आ जाएगी। आपको दिख रहा होगा क्लियरली कि यहाँ पे ये डिस्चार्ज पाइप जो है वो बॉडी को टच कर रहा है। डिस्चार्ज नहीं बल्कि ये सक्शन पाइप है, सक्शन पाइप है, डिस्चार्ज नहीं है। तो अभी हम लोग यहाँ पे कुछ अरेंजमेंट करते हैं कि इसको प्रॉपरली फिक्स किया जा सके। तो हमने पहले यूनिट को ऑफ किया। ऑफ करने के बाद यहाँ पे हमने ये एक फोम की पैकिंग लगा दी है, और अब दोबारा से हम यूनिट को ऑन करेंगे। ऑन करके फिर देखेंगे कि साउंड का लेवल कहाँ पे है। अगर अभी भी आवाज़ नहीं गई है तो फिर हम लोग इसमें अलग से कुछ अरेंजमेंट करेंगे। तो अभी हम लोग इसको ऑन करके देखते हैं। तो ये एसी हमारा ऑन हो चुका है और साउंड अभी बिल्कुल कंट्रोल में है। हम लोगों ने ये एक मोटा सा फोम का पीस यहाँ लगा दिया है। अभी इसका हम लोग टॉप कवर लगा के देखेंगे। एक बार फिर से इसकी साउंड चेक करेंगे कि ये साउंड जो है वो अभी हमारे कंट्रोल में है कि नहीं। तो दोस्तों परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, छोटी छोटी आवाज़ें हमारे सिस्टम से